गुड मॉर्निंग गाइस। तो कैसे हो आप लोग। तो आज हम जाने वाले हैं दिल्ली। कैमरे का कुछ डिफॉल्ट आ गया था, इस वजह से दिल्ली जाना पड़ रहा है। तो वहाँ आपको दिखाएंगे नई नई चीज़ें। तो चलो चलते हैं, आगे का सीन दिखाते हैं। तो गाइस रेडी हो गया मैं और चल रहे हैं दिल्ली की ओर। आपको एक एक ब्लॉग दिखाता हूँ, देखते रहिए। तो गाइज हम पहुंच चुके हैं कैमरे वाले भैया की दुकान पे। अब देखते हैं क्या से क्या होता है और कितना खर्चा लगता है। अभी तक बैठे हैं गाइस, 4 बज चुका है और कैमरा सही नहीं हुआ अभी तक। कैमरे में ज़्यादा ही फॉल्ट है, तो कह रहे मदरबोर्ड चेंज करने के लिए। अब देखते हैं गाइस क्या होता है क्या नहीं। शाम ना हो जाए बस। तो गाइस भैया बोल रहे थे तुम परसों आना, तो आज तुम चले जाओ, कुछ ज़्यादा ही डिफ़ॉल्ट है। इसलिए गाइस तो मैं वहाँ से निकल चुका हूँ अपने घर की साइड।
गाइस मैं पहुंच चुका हूं अपने घर वाले गली। भाई साहब बहुत थक गया हूं, कैमरा तो आया नहीं रिपेयर होके। अब देखो कब आता है कैमरा, और मैं यहाँ पे ब्लॉग एंड कर रहा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।